के हुक्म पर कार्रवाई दोबारा शुरू की गई और अवाम इस मुहिम को कैसे देख रही है, आइए तफसील से जानते हैं। नाज़रीन, ज़राए के मुताबिक हफ्ते के रोज नॉर्थ नाज़िमाबाद में 3 प्लाट्स पर गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ SBC की कार्रवाई के ऑर्डर जारी किए गए थे। प्लॉट नंबर 1C07, ब्लॉक A 388 और A 140 ब्लॉक C, लेकिन उस वक्त डायरेक्टर सेंट्रल ज़िया ने कार्रवाई को रोक दिया था। नाज़रीन, याद रहे कि ज़राए के मुताबिक ये वही डायरेक्टर सेंट्रल ज़िया है जो इस वक्त भी फेडरल B एरिया और